हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द चैप्टर 6। इट्स मिसलिनियस एक्सरसाइज वी विल सॉल्व टुडे इन क्लास 11। लास्ट टॉपिक इज लीनियर इनइक्वलिटीज। क्लास 11th कंटेंट लीनियर इनइक्वलिटी। टुडे वी विल डिस्कस सम वर्ड प्रॉब्लम रिमेनिंग रिगार्डिंग टू द मिसलेनियस ऑफ द कंटेंट। वन ऑफ द क्वेश्चन दैट आई वुड लाइक टू शेयर देयर, ए मैन्युफैक्चरर हैज वन ऑफ द एग्जाम्पल, ठीक है, इसकी रीडिंग करना। वन ए मैन्युफैक्चरर हैज, क्वेश्चन आई हैव रिटन एयर, ए मैन्युफैक्चरर हैज 600 लीटर ऑफ 12% सॉल्यूशन ऑफ एसिड, सॉल्यूशन ऑफ एसिड इट इज गिवन। हाउ मेनी लीटर ऑफ 30%, हाउ मैनी लीटर ऑफ 30% एसिड सॉल्यूशन मस्ट बी एडेड, एसिड सॉल्यूशन must be added so that the acid content in the resulting mixture will be more than 15% but less than 18%। This is the question। The students, question को आप properly read कर लें, that is to be written on the board। Also you have books, so observe in your books। A manufacturer has 600 liter of 12% solution of acid. How many liter of 30% acid solution must be added so that acid content in the resulting mixture will be more than 15% but less than 18%? तो हमें finding क्या? Finding is this, how many liter of 30% acid solution must be added? Let क्या कर रहे हैं? Let x liter of 30% acid solution must be added। ये let कर लिया आपने, क्या let कर लिया? Let x liter of 30% वाले acid solution का x liter हमने क्या कर दिया? Added with the 12% of the solution of acid, right? Now we will start the work। तो कह रहा है मैन्युफैक्चरर हैज 600 लीटर ऑफ 12% एसिड सॉल्यूशन दैट इज टू बी एडेड विद एक्स लीटर ऑफ 30% एसिड सॉल्यूशन विच इज मोर देन 15% ऑफ एक्स प्लस 600 लीटर। टोटल का कितना? 15%, राइट? 15% ऑफ 600 प्लस एक्स लीटर। और राइट करें अगर प्रॉपर आईसी के फॉर्मेशन में लिखते हैं तो सिमिलरली यू कैन राइट लाइक दैट। नाउ चेंज द परसेंट फर्स्ट, बट बिफोर दिस अगेन वी कैन राइट द सेकेंड इनइक्वलिटी एज पर द क्वेश्चन। इट शुड बी लेस देन ऑफ 18%, राइट? So both the inequalities we have formed here. Now we will only both the inequality we have right here. Now we just simplified. We just simplified the both inequality which is written there. Now taken first. This is our first inequality. This is our second inequality. Now start with the first, then go through with the second. Now come on question. 600 into 12% over we can write like that, plus
30% of x liter, that should be written like that, which is greater than x plus 600, it's 15%. Number one, simplified it. Now remove the first inequality. Simplified. On simplification, you are getting like that, over 100 plus 30x over 100 over 15x plus 9000 over 100. Now we will multiply 100 to both the side. क्या करेंगे? Multiply by 100. Result कितना आ गया? 7200 plus 30x greater 15x plus 9000. As per earlier discussion, we have noted that we will subtract 7200 both sides, then it should be written like that. It should be written like that. Plus 9000 minus 7200, then 1800 is remaining. Again, we will subtract both sides 15x. Now, this is to be written like that. Now, we will divide by, which implies 15 to divide to both sides, then it should be written like that, which is greater. Or, this result ko aapne likh diya, x is greater than 20. From the first result, you are getting the result that is x is greater 120. Now, we will consider the second result. Second inequality. First inequality से जो result आया वो आपने लिख दिया, that is first inequality, you are getting the result. Now from the second it was from first, same 7200 plus 30x which is less than 18 of x plus 10800. Similarly we will subtract 7200 both side and it will return like that. 7200 यहाँ सब्ट्रैक्ट करते हैं तो कितना बचता आपका? 6, और ये रह गया आपका 3600. 18x सब्ट्रैक्ट करेंगे बोथ साइड तो क्या रह जाएगा? 3600. x डिवाइडेड बाय 12, दिस इज टू बी देन द रिजल्ट इज टू बी 300, राइट है? 7200 यहाँ सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं आप तो कितना रह रहा है, एक बार से करके भी देख लें. दैट विल बी, वी हैव रिटन हियर. Now, this is the second inequality result you are getting. From first and second, the result is, first and second, the result is x which is greater 120 and less 300. जो आपको x liter का आपने solution लिया है, that should be between 120 and 130. This is the example. Now, we will take one question from your exercise. Chapter number 6, miscellaneous exercise. There is given a solution of 8% boric acid. Everybody is watching this question from the book, but I have right here because the question is to be there, then we will discuss there. Solution of 8% boric acid. Solution of 8% boric acid. Right, is to be diluted by adding, is to be diluted by adding 2% boric acid solution to it. ठीक है, the resulting mixture is to be more than 4% but less than 6%. Resulting कितना है? Resulting more than 4% less than 6% of the boric acid given. If we have 640 liter of 8% solution, इसका कितना लीटर है? 640 liter given. If we have 640 liter of 8% boric acid solution, then how many liter of 2%? Iska kitna liter add kare? How many liter? Right, the question is clear. How many liter of 2% boric acid solution must be added with the
8% सॉल्यूशन ऑफ 640 लीटर बोरिक एसिड, राइट? 640 लीटर सॉल्यूशन ऑफ 8% बोरिक एसिड इज डाइल्यूटेड बाय हाउ मेनी लीटर ऑफ 2% बोरिक एसिड सॉल्यूशन। द रिजल्टिंग मिक्सचर दैट शुड बी मोर देन 4% लेस देन 6% ऑफ द बोरिक एसिड। नाउ वी विल टेक, लेट करें किसको, हाउ मैनी लीटर एक्स लीटर ऑफ 2% बोरिक एसिड सॉल्यूशन बी मस्ट बी एडिड, मस्ट बी एडिड किसके लिए, डाइल्यूशन के लिए। कितने परसेंट का था, 8% का, 2% मिलाओगे तो एब्सोल्युटली इसकी कंसिस्टेंसी क्या होगी, रिड्यूस होगी, सो दिस इज नोन एज डाइल्यूशन। नाउ द वर्क इज गोइंग ऑन, 8% ऑफ 640 लीटर प्लस एक्स लीटर ऑफ 2% विच इज ग्रेटर देन 4% ऑफ एक्स प्लस 640 लीटर, राइट है, सबको क्लियर है, 8% ऑफ 640 लीटर और 2% ऑफ एक्स लीटर, जो इसी की फॉर्म में लिखो तो ऐसे लिख लो 2% ऑफ एक्स लीटर। नाउ कन्वर्ट दिस इज आल्सो लीटर। नाउ द कन्वर्जन इज 8 × 640, दिस इज डिवाइडेड बाय प्लस 2/100 इंटू एक्स ग्रेटर देन 4/100 इंटू एक्स प्लस 640। नाउ सिंप्लीफाइड इन ए प्रॉपर मैनर तो क्या आ गया, इंटू करोगे 0, 8, 4 या 32, 3, 48 और 3, 51/100 प्लस 2x/100 ग्रेटर देन 4x प्लस 2400/100। सिंप्लीफाइड किस तरीके से करना है, मल्टीप्लाइड 100 टू ऑल द बोथ साइड। नाउ द रिजल्ट इज 5120 प्लस 2x ग्रेटर 4x प्लस 2400। नाउ सिंप्लीफाइड करोगे तो क्या आएगा, इसमें आपको ऑन सिंप्लीफिकेशन यू आर गेटिंग द रिजल्ट इज क्या आ जाएगा, 5120 सब्ट्रैक्ट, पहले क्या करें आप 4x, मीनिंग हो गया हम क्या करते हैं 2x, 5120 यहीं रहने देते हैं, 2400 सब्ट्रैक्ट कर देते हैं बोथ साइड, 5120 माइनस 2400 और 2x भी सब्ट्रैक्ट करते हैं बोथ साइड, ये 2x सब्ट्रैक्ट कर दिया और 2400 बोथ साइड सब्ट्रैक्ट कर दिया, दिस कैंसिल बाय दिस, दिस कैंसिल बाय दिस, नाउ देयर इज 0, 2, 11, 4, 7, 4, 2, 2 इज ग्रेटर देन 2x, राइट है। इसको हम रिवाइज लिखना चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं, नाउ डिवाइड बाई 2 देन इट विल 1, 3, 6, 0, राइट है, 1, 3, 6, 0, 2 1 जा 2, 2 3 जा 2 6 जा 4। तो द फर्स्ट इनइक्वालिटी गिव्स एन रिजल्ट दैट इज एक्स लेस देन 1360। नाउ सेकेंड इनइक्वालिटी अगेन वी हैव टू मेक ऑन द बिहाफ ऑफ लेस देन 6%। फर्स्ट के रिजल्ट को हम राइट कर देते हैं कि एक्स लेस देन 1360, दैट इज द फर्स्ट इनइक्वालिटी गिव्स द रिजल्ट। नाउ अगेन सॉल्यूशन ऑफ 640 लीटर, 8% ऑफ 640 लीटर ऑफ 640 लीटर प्लस 2% ऑफ एक्स लीटर, अब बोल रहे हैं लेस देन किसका, टोटल का, टोटल कितना है 640 प्लस एक्स, इसका कितना परसेंट हो गया 6% ऑफ, राइट। नाउ सिंप्लीफाइड 8/100 इंटू 640 प्लस 2 × x/100 लेस 6/100 इंटू 640 प्लस एक्स, लाइक दैट सिंप्लीफाइड कर लेंगे, यहाँ से x का सेकेंड रिजल्ट आ जाएगा, दोनों को क्लब कर लेंगे, दैट वॉज द हाउ मैनी लीटर ऑफ 2% बोरिक एसिड शुड बी एडेड, दिस मच लीटर ऑफ बोरिक एसिड शुड बी 2% बोरिक एसिड सॉल्यूशन शुड बी एडेड। तो स्टूडेंट्स
अभी आपने सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, नाउ वी गो थ्रू विद द थर्ड क्वेश्चन. ठीक है, सम अगर इफ सम एरर इन द कैलकुलेशन एंड यू जस्ट सॉल्व प्रॉपरली इन योर नोटबुक समटाइम्स इट टेक प्लेस. राइट, नाउ कम ऑन क्वेश्चन थ्री. क्वेश्चन थ्री, हाउ मैनी लीटर ऑफ वाटर विल हैव टू बी एडेड. हाउ मैनी लीटर ऑफ वाटर विल हैव टू बी एडेड. हाउ मैनी लीटर ऑफ वाटर विल हैव टू बी एडेड टू 11.25 ऑफ 45% सॉल्यूशन. Solution of acid. So that the resulting mixture will contain more than 25% but less than 30% acid content. This is the question. So now come on question. How many liter of water will have to be added with the 11.25 liter of 45% solution of acid? How many liter of water? Let x liter of water be added. Now the question is that whenever the liter is x of water be added, then the acid into it, that is 0%. Acid kitna hai isme? 0%. Or we can say x liter of water be added, or we can say x liter of water with 0% acid solution be added with the 11.25 liter of 45% solution of acid. Understood this? X liter of water हमने add कर दिया, तो acid कितना है इसमें? Acid will be 0. Now make equation. X liter of water with 0% of acid solution plus 11.25 liter of acid, 45% acid solution, that should be greater than 25% किसका? X plus 11.25 का 25%, right है? Second equation, x multiply 0% of acid solution, 11.25 into 45% less than kitna? 30%. These are the two inequality which is written on the board. So you solve properly these two inequality and write the solution. इस क्वेश्चन में सबको क्लियर हो जाना चाहिए कि हमने क्या ऐड करना है. वाटर ऐड करना है. इट मींस इन द वाटर देयर विल बी द परसेंटेज ऑफ एसिड इज, दैट इज 0. सो कंसीडर द परसेंटेज ऑफ द एसिड इज, दैट इज 0. सो द इनइक्वालिटी इज टू बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ लाइक दैट. वी विल सॉल्व देम एंड गिव एन आंसर. नाउ सॉल्व देम. ठीक है, दोनों इनइक्वालिटी आपके पास लिखी हुई है. स्टार्ट फर्स्ट, x इंटू 0/100 प्लस 11.25 इंटू 45/100 ग्रेटर देन x प्लस 11.25 इंटू 25/100. स्टूडेंट्स, वी विल सॉल्व दिस इन ए प्रॉपर फॉर्म. आई थिंक दिस इज 0. This is 11.25 into 45/100 and greater than, we will multiply both sides.
वी विल मल्टीप्लाई बोथ साइड बाय 100 देन दिस 100 इज कैंसिल टू बोथ देयर दिस रिटर्न अगेन मल्टीप्लाई इट 1125 इंटू 45 ग्रेटर x इंटू 25 विच इज रिटर्न 25x एंड अगेन नेक्स्ट विल रिटर्न लाइक दैट। अब हमें क्या करना है, ये दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट करना है। यहाँ लिख सकते हैं 1125 इंटू 45 माइनस 1125 इंटू 25 इज ग्रेटर दैन 25 बोथ साइड सब्ट्रैक्ट 1125 इंटू 25 इसको दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट कर दिया आपने, राइट है। आफ्टर सब्ट्रैक्शन यू आर गेटिंग दिस इज कॉमन 1125 इज कॉमन एंड दिस सब्ट्रैक्शन इज 45 माइनस 25 दैट इज गिव्स 20 and the sign that is 25x. The product of this is 2b. Kitna hoga? 2250. Jo aap yahan likh sakte ho aur chaho to upside bhi likh sakte ho. Ab kya problem hai? What we have done that is 2b in your knowledge. Now the result is kitna result aa gaya? 2250 is greater than 25x or we can say 25x is less than 2250. x is less than divide by 25 to both side. Now this gives 90 0, so x is less than 90 from the first inequality you are getting the result, right? From second you calculate the result and match the answer of the 6.3 miscellaneous chapter 6 question number 13. So all guys properly solve karein question ko. चैप्टर 6 क्वेश्चन नंबर 13 मैच द आंसर देयर 900 लीटर इज द फर्स्ट आंसर वी आर गेटिंग ओनली 90 देयर इज रिटन 900 लीटर राइट 900 लीटर मोर देन and 562.5 is the second answer. If some error check is it right है वो check कर लेना, अगर कहीं error हो तो यहाँ zero की error आ रही है, why it takes place, so कहीं error है तो properly check कर लें। यहाँ पर हमने किया था 1125 into 45 over 100 less than x to 30x प्लस 1125 इंटू 30 ओवर 100 आफ्टर सिंप्लीफिकेशन बोथ साइड वी सब्ट्रैक्ट दिस 100 को कैंसिल कर लिया आपने, ठीक है, माइनस ऑफ 30 15 टू मल्टीप्लीकेशन एरर इज देयर 1125 इंटू 20 दैन द जीरो इज कर तो 900 लीटर इज देयर, ठीक है। नाउ हेयर 100 का क्या किया आपने, बोथ साइड प्रोडक्ट कर दिया, तो रिमेनिंग वर्क इज राइट लाइक दैट प्लस 1125 इंटू 30। अब दिस टर्म इज सब्ट्रैक्टेड टू बोथ साइड द रिजल्ट इज रिटर्न लाइक दैट इंटू 30 लेस देन 30x सब्ट्रैक्शन जब आपने किया तो दिस विल टेकन कॉमन एंड द रिमेनिंग 15 विल बी देयर 30x प्रोडक्ट करेंगे 15 5 75 15 और चाहो तो 15 की टेबल से आप कैंसिलेशन भी कर सकते हो टू टाइम्स 15 1 15 15 2 जा तो 1125 लेस देन 2x और कह सकते हैं 2 का डिवीजन करेंगे तो ये आ जाएगा 5 5 6 2.5 लेस देन x और वी कैन से x इज ग्रेटर देन 5 6 2.5 दोनों को कंक्लूड करेंगे 1 and 2 देन द रिजल्ट इज x क्या हुआ 5 6 2.5 से x ग्रेटर हो गया और 900 से लेस हो गया। दिस मच लीटर वाटर बी एडेड विद 0% एसिड विद द गिवन 45% ऑफ 1125 लीटर। तो स्टूडेंट्स प्रॉपरली सॉल्व करें क्वेश्चंस को, कोई प्रॉब्लम आएगी ही नहीं, राइट है। नाउ लास्ट क्वेश्चन वी विल टेक गिवन वन ऑफ IQ दैट इज IQ इक्वल मेंटल एज ओवर क्रोनोलॉजिकल एज इनटू 100।
एंड इन द क्वेश्चन द आई क्यू रेंज इज गिवन, दैट इज 80 to 140, दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन. एंड द क्रोनोलॉजिकल एज दैट इज ऑल्सो गिवन 12 ईयर. एक चिल्ड्रंस का ग्रुप है जिसकी क्रोनोलॉजिकल एज 12 ईयर्स है. उनका आईक्यू का लेवल इंटेलिजेंस क्वोशेंट जो है उनका वो 80 to 140 है. उनकी मेंटल एज किस रेंज में होगी, दैट इज द क्वेश्चन. सो नाउ वी विल सब्स्टिट्यूट दिस फार्मूला ऑफ आईक्यू इज टू बी हेयर. नाउ सॉल्व दिस क्वेश्चन. 80 लेस इक्वल मेंटल एज ओवर क्रोनोलॉजिकल एज लेस इक्वल इन टू 100 लेस इक्वल 140. नाउ द क्रोनोलॉजिकल एज दैट इज गिवन 12 ईयर दैट शुड बी प्लेस्ड हेयर एंड दिस आइडेंटिटी इज रिटन लाइक दैट इन टू 100 लेस इक्वल 140. नाउ वी वुड लाइक टू फाइंड आउट मेंटल एज. सो द अलोंग मेंटल एज समथिंग इज इन प्रोडक्ट देन वी विल रिमूव बाई डिविजन, समथिंग इज डिविजन देन वी विल रिमूव बाई मल्टीप्लीकेशन. तो पहले हमें 100 को रिमूव करना है. बोथ साइड क्या करें, 100 का डिवीजन कर दें. सो दिस इज रिटन लाइक दैट मेंटल एज 100 ओवर 12 इनटू 100. डिवीजन किया आपने ऑल इन ऑल साइड्स, दिस कैंसिल दिस कैंसिल दिस कैंसिल. नाउ वी विल मल्टीप्लाई बाय 12 टू ऑल साइड. सो दिस इज रिजल्ट लाइक दैट एंड द मेंटल एज 12 कैंसिल एंड देयर इज 12 से आपने मल्टीप्लाई किया, 14/10 इज देयर एंड मल्टीप्लाई बाई 12. सो अगेन इट विल रिटर्न लाइक इन फॉर्म ऑफ 9.6 मेंटल एज इक्वल का नोटेशन यहाँ पर है. यहाँ 2 5 जा 2 6 जा 84 डिवाइडेड 5, और 84 डिवाइडेड 5 को आप क्या लिख सकते हो, 5 1 जा 5 3 5 6 जा 35 8 जा 40 16.8. तो उसकी जो मेंटल एज होगी वो 9.6 to 16.8 वेरी करेगी. सो दैट्स वाई हाउ वी कैन कैलकुलेट द मेंटल एज ऑफ द गिवन क्वेश्चन. सो सिमिलरली यू कैन कैलकुलेट द मेंटल एज. द क्वेश्चन इज गिवन इन ए फॉर्म प्रॉपरली. आई थिंक ईच एंड एवरी क्वेश्चन ऑफ मिसलिनियस यू आर एबल टू सॉल्व दीज 3 क्वेश्चंस. दैट 4 क्वेश्चन वी हैव टेकन नाउ. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज. एंड द plotting of the graph, every mind is clear how it should be drawn on copy. Understood? Again I will say, exercise should be solved properly very soon, or maybe as per the time schedule of online classes. Your query of regarding chapter we have discussed, that will posted on WhatsApp, which chapter is going to be discussed in this live class. Understood? Again thank you very much.